Some people are always in a hurry. They run when they could walk. Race up steps when others take it slow. When Joe Biden's president, America is just going to have to keep up. We won't have to wait to deal with COVID-19. He's already got a plan. Won't have to wait for a president on the side of working families. He's from Scranton. No one has to tell him Wall Street didn't build this country. He knows who did. We're a nation that's been hit hard by this virus. But Joe Biden knows when you get knocked down, you get up off the mat. No one needs to tell Joe how hard life can hit you. Losing a wife, a daughter, a son. But he knows it's in the pain you can find purpose. To lead America, you need to understand America. America's an idea. An idea stronger than any army, more powerful than any dictator or tyrant. It gives hope to the most desperate people on earth. And it's an idea as alive and powerful today as it was when it was first proposed. The most powerful idea in the history of the world, I think, beats in the heart of the people of this country. No matter your race, your ethnicity, no matter your gender identity, your sexual orientation, no matter your faith, it unites America. Whether your ancestors were native to these shores, whether they were brought here forcibly and enslaved, whether they're immigrants generations back, or those coming today looking to build a better life for their families. Our best days are not behind us, they're ahead. In times as challenging as these, I believe there's only one way forward, as a united America. United in our dream of a better future for us and for our children. This is our moment. This is our... For too long, Washington flourished, politicians prospered, the establishment protected itself, but not the citizens of our country. Their victories have not been your victories. Their triumphs have not been your triumphs. That all changes. Starting right here and right now. From this day forward, a new vision will govern our land. It's going to be only America first. By American and higher America. No challenge can match the heart and fight and spirit of America. We will not fail. Our country will thrive and prosper again. We will reinforce old alliances and form new ones and unite the civilized world against radical Islamic terrorism, which we will eradicate completely from the face of the earth. We will be protected by the great men and women of our military and law enforcement. We will bring back our jobs. We will bring back our borders. We will bring back our wealth. And we will bring back our dreams. We will face challenges. We will confront hardships. But we will get the job done. Together, we will determine the course of America and the world for many, many years to come. This moment is your moment. It belongs to you. So hi guys, what's happening? Thank you so much for tuning into What's Happening Express, where we upload videos on a regular basis regarding what's happening in the world. आज की बात बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसी चीज़ के बारे में बात करने चाह रहा हूँ जो बेसिकली पूरे दुनिया का ध्यान खींचा अपनी ओर. कोरोना के बाद दो इलेक्शंस हुए, एक था US में और एक था बिहार में. तो आज मैं बिहार इलेक्शंस के बारे में बात नहीं करने वाला, आज बेसिकली मैं US के बारे में बात करने चाह रहा हूँ कि वहाँ पर क्या चल रहा है, क्या क्या चीज़ें हो रही हैं और क्या होने वाला है. तो कोरोना के बाद सिर्फ दो ही इलेक्शन थे जहाँ पे इतने सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, लाखों लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, और पूरी तरीके से कोशिश की गई कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट किया जाए वाइल फॉलोइंग ऑल द कोरोना गाइडलाइंस जो भी गवर्नमेंट इशू करते हैं. अमेरिका के इलेक्शन ना काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया. कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, इसके बारे में कोई क्लैरिफिकेशन आ नहीं रही है, लेकिन एज ऑफ नाउ जो बाइडेन इज़ वे अहेड दैन डोनाल्ड ट्रंप. सबको पता चली गया है कि डोनाल्ड ट्रंप एक ऐसे पोजीशन में पहुंच चुके हैं कि जहां से इनका कमबैक होना बहुत लगता नहीं है, पॉसिबल होता हुआ दिख रहा है. लेकिन जो बाइडेन ने बाजी मार ली और जो बाइडेन होने वाले हैं अमेरिका के 46th प्रेसिडेंट. जो बाइडेन इज़ अ डेमोक्रेट एंड डोनाल्ड ट्रंप इज़ अ रिपब्लिकन.
अमेरिका इलेक्शंस काफ़ी अलग होता है बाकी सब देशों के कंपैरिजन में। दो पार्टी होती है, एक होती है डेमोक्रेट, एक होती है रिपब्लिकन। ऐसा कहा जाता है कि अर्बन पीपल डेमोक्रेट्स को वोट देते हैं और रिपब्लिकन जो गांव वाले होते हैं, जो रूरल एरियाज होते हैं, वो रिपब्लिकन को वोट देते हैं। डोनाल्ड ट्रंप एक ऐसे प्रेसिडेंट थे यूएस के हिस्ट्री में जिसका कोई मिलिट्री हिस्टोरिकल बैकग्राउंड नहीं है। वो मिलिट्री में कभी नहीं थे, इनफैक्ट वो टेलीविजन पर्सनालिटी थे, सेलिब्रिटी थे, बिजनेस पर्सन हैं, खून में बिजनेस दौड़ता है उनके। इवन वो WWE के टाइम पे, WWE में भी एक समय थे आज से 10 से 15 साल पहले। तो डोनाल्ड ट्रंप का कोई हिस्टोरिकल बैकग्राउंड नहीं है कि वो पॉलिटिक्स में भी थे, लेकिन अचानक से वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं और भारी मात्रा में वो हिलरी क्लिंटन को हरा कर आगे निकलते हैं। जो बाइडेन ऑन द कंपेरिजन ऑफ डोनाल्ड ट्रंप हैज़ अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल बैकग्राउंड। वो 2009 से लेकर 2017 तक अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट थे जब प्रेसिडेंट बराक ओबामा अपने कार्यकाल में थे। तो बाइडेन और ट्रंप में से बेटर कौन है, ये वीडियो उसी के ऊपर है जो मैंने ऑब्जर्व किया है, जो तो चीज़ें मुझे पता है, मैंने सोचा कि मैं आपसे शेयर करूँ इन अ वेरी लेमन लैंग्वेज जो सबको समझ में आए। डोनाल्ड ट्रंप के वजह से चाइना और USA के बीच में एक बहुत बड़ा ट्रेड वॉर स्टार्ट हुआ। साल जब बिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान उठाना पड़ा था चाइना, USA और साथ में बहुत सारी कंट्रीज़ को, क्योंकि चाइना इज़ बेसिकली द मैन्युफैक्चरिंग हब ऑफ द वर्ल्ड, मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी वहाँ पे बहुत ज़्यादा है। इस वजह से दोनों कंट्री अपने अपने टैरिफ्स को बढ़ा रही थी, ट्रेड टैरिफ, जिसकी वजह से चीज़ों का दाम बहुत हद तक बढ़ गया था और इसकी वजह से लोगों के जेब ढीले हो रहे थे, सिंपल चीज़ है। तो डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन के बीच में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं और आज मैं वही चीज़ बताने वाला हूँ आप लोगों को, और कौन बेटर है इंडिया के टर्म्स से, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऐसे पॉइंट हैं जो डोनाल्ड ट्रंप को अच्छा बनाते हैं और कुछ कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो जो बाइडन को अच्छा बनाते हैं। तो कुछ कुछ पॉइंट्स मैं आपके सामने बता रहा हूँ, अगर ये मेरा एक ऑब्जर्वेशन है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को मैंने देखने के बाद ये सब चीज़ें मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। पहला पॉइंट, डोनाल्ड ट्रंप स्ट्रिक्टली बिजनेसमैन है, उनका कोई पॉलिटिकल और मिलिट्री बैकग्राउंड नहीं रहा है कभी भी। यूएस के पहले प्रेसिडेंट थे जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, वो एक पब्लिक सेलिब्रिटी थे, टीवी इंटरटेनर थे, बिजनेसमैन तो वो थे ही। ट्रंप टावर उनका फेमस है जो कि अलग अलग वर्ल्ड के अलग अलग जगह पे रियल एस्टेट का काम होता है, जिसमें बहुत सारे फ्लैट्स मिलते हैं और बड़े बड़े लोग, अमीर लोग उसमें सके अपना फ्लैट लेते हैं, क्योंकि वो स्टेटस सिंबल है ट्रंप टावर में फ्लैट लेना। तो ट्रंप बेसिकली सेलिब्रिटी हैं और वो ऐसे सेलिब्रिटी हैं कि उनका मैं क्या बोलूँ, मजाक बनते रहता है हर जगह, कॉपीकैट होते रहता है, मिमिक्रीज होते हैं। इवन आप बहुत सारे टैलेंट हंट शो में भी देखोगे तो डोनाल्ड ट्रंप का इमेज ऐसा है कि लोग उनको मजाक में ही लेते हैं, कोई सीरियस नहीं लेता। रहा बात बाइडेन का, जो बाइडेन पिछले 2009 से लेकर 2017 तक व्हेन बराक ओबामा वाज द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, ही वाज सर्विंग एज वाइस प्रेसिडेंट ऑफ दैट कंट्री, सो उनके पास एक्सपीरियंस एंड एक्सपोजर बहुत है। जो बाइडेन बेसिकली एक ऐसे डेमोक्रेट हैं जो सबको लेकर चलने का काम करते हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप सिर्फ ये कंसिडर करते हैं कि अपने देश के लिए जो भी हो सके वह करें। उनका अमेरिका फर्स्ट कैंपेन जो था वो अपने उनके देश के लिए तो सही है, लेकिन ग्लोबली देखा जाए तो वो सही नहीं था, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप एक हद तक तो ये काम सही कर रहे थे कि जल्दी से जल्दी इंडिया अमेरिका में जो मैन्युफैक्चरिंग है वो बढ़ाया जाए। चाइना के अगेंस्ट वो थे हमेशा से, ट्रेड टैरिफ को लेकर बहुत सारा जो इशू चल रहा था। तो डोनाल्ड ट्रंप का जो मेक अमेरिका कैंपेन है वो उन्हीं के कंट्री तक सीमित है, बट जो बाइडेन एक ऐसे आदमी हैं जो कि पूरे वर्ल्ड को साथ लेकर चलने का काम करते हैं। अमेरिका इज़ अ सुपर पावर एंड अमेरिका हैज़ रिस्पॉन्सिबिलिटी, होल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक ऑल द कंट्रीज ऑल टुगेदर, सिंपल मैं बता रहा हूँ। ये 2015 में पेरिस क्लाइमेट समिट हुआ था, जब अलग अलग कंट्रीज वहाँ पे आए और उन्होंने एक ये डिसीज़न लिया कि ग्लोबल वार्मिंग को देखते हुए कार्बन एमिशन में कट किया जाए, कटौती की जाए। लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप आए तो उन्होंने सबसे पहला काम क्या किया, वो वैसे भी क्लाइमेट चेंज को होक्स मानते, वो कहते हैं ये होक्स है, ये मजाक है, अफवाह है, ये सब कुछ भी चीज़ें हैं नहीं। साइंटिफिकली वो सोचे तो उनके पास ये सब सोचना उनके लिए मुझे लगता है नहीं सही है। तो उन्होंने पेरिस क्लाइमेट से सबसे पहले अपने आप को पीछे खींचा और उन्हें ये मना कर दिया कि हम लोग कार्बन एमिशन पर कोई कंट्रोल नहीं करने वाले हैं, और बाकी कंट्रीज इसको अपोज की। डोनाल्ड ट्रंप का दूसरा काम ये रहा कि उन्होंने US और मेक्सिको के बॉर्डर पे ग्रेट वॉल ऑफ USA स्टार्ट किया बनाना, जिसका एम ये था कि जो भी मेक्सिको के जो ट्रेसपासर्स थे उनको अपने देश में आने से रोका जाए। लेकिन जो बाइडेन ने क्या बोला है कि अगर कोई बच्चे आते हैं उधर से, इधर आते हैं उस कंट्री से, इधर अगर ट्रेसपास करते हुए आते हैं तो US में उन्हें रखा जाएगा, उनके ऊपर कोई क्रिमिनल चार्ज वगैरह कुछ नहीं लगाया जाएगा। पर डोनाल्ड ट्रंप उसके ठीक उल्टा काम करते हैं। कोरोना वायरस का जब समय आया
तो पूरी दुनिया जब कोरोना वायरस से लड़ रही थी तो डोनाल्ड ट्रंप वॉज द ओनली पर्सन टू क्लेम दैट कोरोना वायरस टू रीनेम दैट कोरोना वायरस एज चाइना वायरस, जिसकी वजह से चाइना को बहुत ट्रस्ट इशूज़ झेलना पड़ा बाकी सब कंट्रीज़ के कंपेरिजन में। पाकिस्तान के अगेंस्ट चाइना डोनाल्ड ट्रंप का रुख हमेशा से बहुत एग्रेसिव रहा है, और अगर वो फिर से बनते हैं सत्ता में, अगर आते हैं, इनकेस जो होता हुआ दिख नहीं रहा, तो वो चीज़ जारी रहेगा। H-1B वीज़ा जो है, जिसके बेसिस पे ट्रंप को रेसिस्ट बोला गया था, क्योंकि उन्होंने H-1B वीज़ा को लेकर बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन लगा दिए थे जो कि बहुत हद तक सही नहीं है। अब रहा बात जो बाइडेन का, जो बाइडेन, पहले मैं इंडिया के कंटेक्स्ट में बोलता हूँ, जो बाइडेन 2006 में एक स्टेटमेंट बोले थे कि मेरा ये सपना है कि 2020 के टाइम पे इंडिया एंड यूएसए सबसे अच्छे दोस्त बने, एंड लुक एट द डेस्टिनी, 2020 में वो प्रेसिडेंट भी बनने वाले हैं। तो जो बाइडेन एक बहुत मंझे हुए पॉलिटिशियन है, जो कि उनका सिर्फ यही कहना है कि इफ़ माई कंट्री इज़ गेटिंग डेवलप देन ऑल्सो वी हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ सुपर पावर टू डेवलप अदर कंट्री ऑल्सो। तो अगर वो आते हैं तो सबसे पहले अमेरिका फर्स्ट कैंपेन है, उसमें कुछ वो तब्दीली या फिर थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं, जो कि होना भी चाहिए। डेवलपमेंट, खुद की डेवलपमेंट ज़रूरी तभी होगी जब दूसरे भी कंट्री साथ में डेवलप हों, तभी एक म्यूचुअल कोलैबोरेशन, एक म्यूचुअल डेवलपमेंट होगा, तभी दुनिया आगे बढ़ सकती है। जो बाइडेन ग्लोबल वार्मिंग को बहुत सीरियस इशू मानते हैं, इस वजह से उन्होंने ये डिसाइड किया था कि उनकी कोशिश यही रहेगी कि 2050 तक कार्बन एमिशन USA से 0% हो जाए, और उसके लिए उन्होंने बहुत सारे स्ट्रैटेजीज वगैरह बनाए हैं। एंड लेट्स सी, जब वो सत्ता में आते हैं ऑफिशियली 20 जनवरी 2021 को, तब क्या क्या डिसीजंस वो लेंगे रिगार्डिंग द ग्लोबल वार्मिंग इशू। पाकिस्तान को लेकर जो बाइडेन काफ़ी नरम रुख अपनाते हैं, जो कि ये एक चीज़ है जो इंडिया बहुत कंसर्न करता है, और बहुत बहुत ग्लोबल स्ट्रैटेजिस्ट और पॉलिटिकल स्ट्रैटेजिस्ट का मानना है कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो बाइडेन एक एज एन एड पाकिस्तान को देंगे। रहा बात चाइना को लेकर, तो चाइना को लेकर उनका स्ट्रैटेजी लगभग ट्रंप की तरह ही रहने वाला है, और वो इंडिया को सपोर्ट करेंगे इन टर्म्स ऑफ डिफेंस, इन टर्म्स ऑफ एवरीथिंग, क्योंकि चाइना का जो बेसिकली USA बहुत कंसर्न है ये देखते हुए कि चाइना का जो ग्लोबल पावर है वो बहुत बढ़ रहा है, टेक्नोलॉजी बढ़ रहा है, हर चीज़ बढ़ रहा है, एंड USA जो अपनी एक स्ट्रॉन्ग पोजिशन एज कंसिडर्ड एज द सुपर पावर, वो एक खतरे में जाता हुआ देख रही है। इस वजह से USA बहुत कोशिश करेगी कि चाइना के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस वगैरह लगाए जाए, या फिर बहुत सारे ऐसे ऐसे चीज़ें की जाए कि चाइना का डेवलपमेंट रुक जाए। USA ने इंडिया के ऊपर भी एक सैंक्शन लगाया था, जब इंडिया ईरान से ऑयल इम्पोर्ट करता था, तो हो सकता है उसमें बहुत सारी चीज़ें तब्दीली हैं जिससे इंडिया को फ़ायदा हो सकता है। इंडिया एंड USA का रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है इन टर्म्स ऑफ एवरीथिंग, क्योंकि इंडिया इज़ अ ग्रोइंग पावर, और 2020 में ही जब फरवरी के टाइम पर जब ट्रंप आए थे यहाँ इंडिया में, और एक नमस्ते ट्रंप नाम का जो एक इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया गया था, वो बेसिकली इसी मोटिव में था कि इंडियन वोटर को वहाँ पे किस तरीके से ल्योर किया जाए, किस तरीके से अट्रैक्ट किया जाए, इसी वजह से ट्रंप वहाँ इंडिया आए थे। और एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल चीज़ें, एक पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी क्रिएट हो गया था USA में, क्योंकि इंडिया का जो वोटिंग परसेंटेज है वहाँ पे USA में वो थोड़ा ज़्यादा है, और जितने भी रिच लोग हैं इंडियंस वहाँ पे, रिच इंडियंस रहते हैं USA में, तो उनको अट्रैक्ट करने की कोशिश की गई थी उस टाइम पे। सो डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन के बीच में जो थोड़ी मोरी डिफरेंसेस थी, मैंने कोशिश की आप लोगों से शेयर करने की, और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और जितने भी नए लोग मेरे चैनल को देख रहे हैं, मेरे वीडियो को देख रहे हैं, इट्स अ रिक्वेस्ट, प्लीज़ गो एंड सब्सक्राइब द चैनल। और इन द मीन टाइम ऑफ कोरोना वायरस, प्लीज़ बी सेफ एंड प्लीज़ बी हैप्पी, एंड डू लाइक शेयर द कमेंट, डू लाइक एंड शेयर द कंटेंट विच आई पोस्ट रेगुलरली। I'm still a beginner in the world of YouTube, so I need all of your support, and that's it. Cheers, bye-bye.